हाय दोस्तों, ये मेरा भाई बोल रहा है और ये मेरे पापा ये जमुना को पे रहा है और ये एक ट्रैक्टर है, इसलिए मेरी वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और ये गौर से देखिए इस ट्रैक्टर को कैसे पेड़ में से पापा ने फंसाया है, इसलिए मेरी वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब इस वीडियो को चैनल को वीडियो देखते पर लाइक नहीं करते हैं। आज के लिए इतना थोड़ा बता। हाँ, काफ़ी होगा। 24 तक मैं करूँगा, फिर मैंने बंद कर देना। 24 नहीं, 25 तक बस। आगे अगर 36 आएगा तब बता दूँगा। हेलो।